क्या आप जानते हैं भारत की सड़कों पर चल रहा है इस विशाल ट्रक में 416 टायर लगे हैं और ये ट्रक इतना धीरे धीरे चलता है कि इसे अपने मंजिल तक पहुंचने में 1 साल का समय लग जाएगा। तो आखिर ये ट्रक कहां से आया है और इसमें क्या लोड है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस ट्रक को खींचने के लिए 2 ट्रक आगे लगे हैं और 1 ट्रक पीछे से ढकेल भी रहा है। ये जिस शहर से गुजरता है वहाँ लोगों की भीड़ इकट्ठा हो जाती है और ट्रैफिक जाम भी लग जाता है। इसकी ऊंचाई इतनी है कि इसके रास्ते में आने वाले बोर्ड और तारों को भी ऊंचा उठाना पड़ता है और इसीलिए इस ट्रक के साथ 25 लोगों की टीम हर समय इसके साथ चलती है। आपको बता दें कि ये ट्रक गुजरात के कांडला बंदरगाह से 12 महीने पहले चला था, जो भटिंडा की रिफाइनरी तक जाएगा। इस ट्रक में रिफाइनरी के बड़े से रिएक्टर को लोड